आप मेरे तरीके से ये शामी कबाब बनाएं, आपने कभी भी नहीं बनाए होंगे और जायका क्या कमाल का होगा। आपने इसकी अच्छे तरीके से 5 से 6 मिनट इसकी गुदाई करनी है। ठीक है, इसमें आपको ये चिकन के रेशे भी नजर आ रहे हैं, प्याज भी नजर आ रहे हैं, धनिया पुदीना डाला है वो भी चीज़ नजर आ रहे हैं। बहुत कमाल की रेसिपी है। आपने इसी तरह ही जैसे मैं बनाया है इसी तरह ही आपने ये शामी कबाब बनाने हैं। आप कहेंगे कि वाकई दादा तारक भाई ने कोई शामी कबाब की रेसिपी दी है और आज तक आपने कभी भी इस तरीके से नहीं बनाए होंगे। ये मेरी गारंटी है। अगर रमज़ान मुबारक का महीना आ रहा है, आप मुशक्क़त से बचने के लिए पहले ही बना के रख लें 10, 12, 15 दिन के लिए और निकालें और अफ्तारी का वक्त लाई करें और खाएं मज़े मज़े लेके। तो आपको करीब से भी चेक करवाता हूँ, ये देखिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों अरबों दरूदो सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। मैं हूँ तारिक जावेद, आप देख रहे हैं दादा तारिक रेसिपी। आज जो मैं आपके लिए रेसिपी लेके आऊँ वो बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के हम शामी कबाब बनाएंगे, एक नए अंदाज और नए स्टाइल के साथ। आप मेरी रेसिपी को शुरू से लेकर आखिर तक वॉच कीजिएगा। मैं आज आपको ऐसी रेसिपी देने लगा हूँ कि मुझे यकीन है कि आज से पहले आपने अपने घर में इस तरीके से आपने कभी भी शामी कबाब नहीं बनाएंगे। बहुत ही सादे तरीके से घर का मसाले डालेंगे हम, कोई बाहर का डब्बे वाला मसाला नहीं हम इस्तेमाल करेंगे। आप अपने घर में बनाइएगा, सब लोग घर वाले बड़े आपकी तारीफ करेंगे और पसंद करेंगे इस रेसिपी को। इसमें क्या क्या चीज़ कितनी डलनी है ये आपने नोट फरमा लेनी है और सिर्फ एक मरतबा इस ना चीज़ की रेसिपी आपने अपने घर में बनानी है। आपने कहना है कि वाकई भाई ने कोई रेसिपी दी है। आए अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं। जी, मैंने चिकन का गोश्त लिया है बोनलेस 350 ग्राम। मैंने इसे अच्छे तरीके से धो के साफ कर लिया है। 2 अदद मैंने आलू लिए हैं, इन्हें मैंने उबाल लिया है। 2 अदद ये ब्रेड के स्लाइस हैं, ये जाएंगे। ये आगे क्या करना है मैं आपको बताऊंगा। एक लहसुन का पेस्ट है, ये 1.5 टेबल स्पून है। प्याज ये बारीक काट लिया है, ये छोटा सा प्याज लिया है मैंने। 2 टेबल स्पून मैंने दही लिया है। 2 हरी मिर्चें लिए ने बारीक मैंने काट लिया है। 2 टेबल स्पून मैंने धनिया लिया है और जो 1 टेबल स्पून मैंने पुदीना लिया है। इसे आप अपने जायके के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। घर के मसाले डालेंगे, सादे मसाले जाएंगे, इसमें लंबे चौड़े मसाले हमने डालने नहीं हैं। इसमें बाहर डब्बे वाला हमने इस्तेमाल नहीं करेंगे कोई भी मसाला। 1 टीस्पून मैंने सुरख मिर्च ली है, 1/2 टीस्पून मैंने गरम मसाला लिया है और 1/2 टीस्पून से थोड़ा सा कम मैंने हल्दी ली है और 1/2 टीस्पून से थोड़ा सा कम ये चाट मसाला लिया है। ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डाल लें, लेकिन मैं डालूंगा इसमें। 1/2 टीस्पून से थोड़ा सा कम मैंने जीरा पाउडर लिया, 1/2 टीस्पून से थोड़ा सा कम मैंने खुश्क धनिया लिया और 1/2 टीस्पून मैंने नमक लिया। सादे मसाले जाएंगे। अब आए अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं। मैंने एक बाउल लिया है, ये हमारा चिकन है बोनलेस, ये मैं डाल दूंगा इसमें। अब ये जो दही है ये भी डाल देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अदरक लहसुन का पेस्ट है, ये भी डाल दूंगा मैं। ये जो मसाले आपको बताए तफसील, ये सारे इसमें डाल दूंगा और आपने इसे अच्छे तरीके से मिक्स करना है। जी, मैंने तमाम मसाले अपने चिकन पे मैरिनेट कर दिए। अब मैंने क्या करना है, इसे आधे घंटे के लिए मैंने ऐसे ही रख देना, इसे ढांप के। जी, चिकन को रखे हुए आधा घंटा हो गया। चूल्हे के ऊपर मैंने फ्राई पैन रख लिया और इसके अंदर मैंने 2 टेबल स्पून मैंने ऑयल डाल दिया। आपने कम ही ऑयल डालना है, बस 2 टेबल स्पून हम डालेंगे और फ्लेम को अभी मैंने ऑफ किया हुआ है। अब ये चिकन है, ये इसमें मैं डाल दूंगा। बिस्मिल्लाह। आप मेरे तरीके से शामी कबाब बनाएं, इंशाल्लाह एक नया जायका और नया अंदाज। दादा तारक रेसिपी। मैंने चिकन को 2 से 3 मिनट अच्छे तरीके से दोनों तरफ से फ्राई कर लिया है। इसका यह फ़ायदा हुआ, एक दही का कच्चापन था वो भी ख़त्म हो गया है, जो अदरक लहसुन का कच्चापन था वो भी हमने ख़त्म कर दिया है। और आपने ये फ्राई लाजमी करना है। अब जिसमें हमने ये चिकन रखा हुआ था, ये इसमें तकरीबन आधे गिलास या पानी में डालूंगा और इसे अच्छे तरीके से मिक्स करूँगा ताकि कोई भी मसाला हमारा ज़ाया ना जाए। अब यही पानी इसमें डाल के इसे मैं अच्छे तरीके से मिक्स करूंगा और अब ये मीडियम टू लो आंच पे मैं इसे 10 मिनट ढांप के रखूंगा ताकि ये चिकन हमारा अच्छे तरीके से कुक हो जाए। और 10 मिनट के बाद इंशाल्लाह हम मिलते हैं। ढांप के रखे हुए 10 मिनट हो गए हैं। ये देखें जी, हमारा ये मुकम्मल चिकन कुक भी हो चुका है और ये सॉफ्ट भी हो चुका है। ये देखिएगा, मैं अलग हो रहा है, ये देखिएगा इसी तरह ही हमें चाहिए। ये देखिएगा, ये हमारा चिकन मुकम्मल गल चुका है और इसका जो मसाला था वो भी ड्राई हो चुका है। अब मैं चूल्हे की फ्लेम को ऑफ करूंगा और इसे इसी चम्मच के ज़रिए मैंने ऐसे दबा दबा के इसका रेशा कर लेना है। चूल्हे की फ्लेम को मैं ऑफ करता हूँ और ऐसे मैंने चम्मच के ज़रिए आपने दबा दबा के इसका रेशा कर लेना। ये देखें, आराम से रेशा हो जाएगा क्योंकि चिकन मुकम्मल कुक हो चुका है। जी, मैंने लकड़ी की स्टिक के साथ अच्छे तरीके से दबा दबा के इसका रेशा कर दिया और ये देखिएगा हमारा बेहतरीन चिकन ये कुक भी हो चुका है और इससे जैसे हमने बारीक रेशा करना था वो भी बन चुका है।
अब इसे मैं थोड़ा सा ठंडा करूंगा, एक तरफ करूंगा, आगे क्या करना है फिर मैं आपको बताता हूँ। जी मैंने एक बाउल ले लिया है, उसमें ब्रेड के 2 जो स्लाइस थे ये मैं डाल दिए। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगा, तकरीबन 2 से 3 टेबल स्पून। इसे थोड़ा सा हमने गीला करना है। चम्मच के जरिए आप स्पैचुला की मदद से इसे आटे की तरह आपने गूंद देना है। मैंने चम्मच के जरिए अच्छी तरीके से ब्रेड को मिक्स कर दिया है पानी में। मैंने एक परात ले ली है और ये पोटैटो आलू है, इसे हम थोड़े से कश कर लेंगे। 2 अदद मैंने मीडियम साइज के आलू लिए हैं जी। आलूओं को मैंने कश कर लिया है। अब ये ब्रेड है ये भी साथ मिला देंगे, बिस्मिल्लाह। और ये चिकन है हमारा, ये भी साथ डाल देंगे। आप मेरे तरीके से ये शामी कबाब बनाएं, आपने कभी भी नहीं बनाए होंगे और जायका क्या कमाल का होगा। अब ये प्याज था मीडियम, ये भी डाल देंगे। ये पुदीना है ये भी डाल देंगे। ये हरा धनिया ये भी डाल देंगे। और ये हरी मिर्च है ये भी डाल देंगे। अब मैं थोड़ा सा नमक इसमें और डालूंगा, आप अपने जायके के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आपने क्या करना है, इसकी अच्छे तरीके से गुदाई कर ली है। मैंने अच्छे तरीके से हाथ धो लिए हैं और हाथ के ज़रिए इसे मैंने एक जान तमाम चीज़ों को करना है। आपने इसकी अच्छे तरीके से 5 से 6 मिनट इसकी गुदाई करनी है। जितनी आप इसकी अच्छे तरीके से गुदाई करेंगे उतने ये ज़बरदस्त किस्म के हम शामी कबाब तैयार होंगे। आपने अच्छे तरीके से हाथ धोके थोड़ा सा ऑयल लगा लेना है। आप जितना आपने टिक्की बनानी है मैं ये उठा लूँगा, ऐसे आपने आराम से ऐसे गोल कर देना है। गोल करके और आपने ऐसे टिक्की बना लेनी है इसकी। अगर आपके पास सांचा है तो सांचे के जरिए बना लें, वैसे हाथ के जरिए ज़बरदस्त किस्म की टिक्की बनती है। ये लें जी, कैसी ज़बरदस्त किस्म की हमारी शामी कबाब की ये टिक्की बन गई है। अब इसे हम एक अलग प्लेट में रख देंगे। इसी तरह मैं और ये शामी कबाब के लिए उठाऊंगा। थोड़ा सा आपने हाथ पे ऑयल लगाना है और ऐसे आपने थोड़ा सा गोल कर लेना है। ये ऐसे आपने गोल कर लेना है, ये देखिएगा। और इसकी बेहतरीन ये शामी कबाब ऐसे आपने ना अपनी मर्ज़ी के हिसाब से छोटे बड़े साइज जो भी करने हो वो आपने बना लेने हैं। ये भी मैं प्लेट में रखता जा रहा हूँ। ये मैं अब आपको थोड़ा सा करीब से दिखाता हूँ। ये देखिएगा, इसमें आपको ये चिकन के रेशे भी नज़र आ रहे हैं, प्याज भी नज़र आ रहे हैं, धनिया पुदीना डाला है वो भी चीज़ नज़र आ रही है। बहुत कमाल की रेसिपी है। आपने इसी तरह ही जैसे मैं बनाया है इसी तरह ही आपने ये शामी कबाब बनाने हैं। आप कहेंगे कि वाकई दादा तारक भाई ने कोई शामी कबाब की रेसिपी दी है और आज तक आपने कभी भी इस तरीके से नहीं बनाए होंगे, ये मेरी गारंटी है। आप इसे बना के फ्रीज़र में ऊपर सेव कर लें और जब बच्चे मांगें, आगे रमज़ान मुबारक का महीना आ रहा है, आप मुशक्क़त से बचने के लिए ये पहले ही बना के रख लें 10, 12, 15 दिन के लिए और निकालें और अफ्तारी के वक्त तलाई करें और खाएं मज़े मज़े लेके। इसलिए मैंने आपको करीब से दिखा रहा हूँ। ये देखिएगा, इसके रेशे देखें, ये प्याज भी, हरा धनिया भी, हरी मिर्च भी, सारी चीज़ें आपको वाज़ेह नज़र आ रही हैं। और इसी तरह मैं तमाम कबाब बना लूँगा जी। मैंने तमाम चिकन के शामी कबाब बना लिए हैं। आप मेरी रेसिपी को इस तरह बनाइएगा, आप कहेंगे कि वाकई दादा तारक भाई ने कोई रेसिपी दी है। आप फ्राई करने का क्या तरीका है वो मैं आपको बताता हूँ जी। मैंने एक बाउल लिया है, उसमें अंडा डाला है और इसे मैं अच्छे तरीके से इसे बीट करूँगा। आपने अंडे को अच्छे तरीके से बीट करना है, फेंटना है इसे। जितना आप अच्छे तरीके से बीट करेंगे उतने हमारे शामी कबाब ज़बरदस्त किस्म के बनेंगे। मैं इसे 1 से 2 मिनट अच्छे तरीके से बीट करूँगा। अब ये एक चुटकी नमक है ये मैं डालूँगा, ये ख़ास सीक्रेट है जो आपको कोई नहीं बताएगा। और एक चुटकी मैं इसमें काला नमक डालूँगा। ये लें जी, मैंने अंडे को अच्छे तरीके से बीट कर लिया है। अब इसे एक तरफ रखता हूँ। अब हम अपने जो शामी कबाब हैं इन्हें फ्राई करने की तरफ आते हैं जी। चूल्हे की फ्लेम को मैंने ऑन कर लिया है, ऊपर फ्राई पैन चढ़ा लिया है और मैंने 1/2 कप इसमें ऑयल डाल दिया है। अब ये हमारे शामी कबाब है, ये इसमें अच्छे तरीके से डिप करके ये आपने आराम से ऐसे डाल देने। बिस्मिल्लाह रहमान। और आंच आपने पहले थोड़ी सी मीडियम रखनी है, उसके बाद हम मीडियम टू लो कर देंगे। ये हल्की आंच पे ये पकेंगे। ये नहीं जी, बहुत कमाल की रेसिपी है। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ये आपकी तरफ से हौसला अफजाई होती है। यकीन है कि आज से पहले इसी तरह आपने कभी नहीं बनाए होंगे। अब इसे मैं मीडियम टू लो आंच कर दूंगा और दोनों तरफ से मैं तकरीबन इसे 5 से 6 मिनट कुक करूंगा। इंशाल्लाह हमारे शामी कबाब बेहतरीन तैयार हो जाएंगे जी। मैंने एक तरफ से इसे 2 से 3 मिनट हो गया मुझे कब। अब इसे मैं थोड़ा सा पलटा दूंगा।
और ये देखिएगा कैसे ज़बरदस्त किस्म के हमारे ये शामी कबाब तैयार हो रहे हैं, ये देखिएगा। ये मेरे तरीके से आप शामी कबाब बनाएं, इंशाल्लाह आप कहेंगे कि वाकई तारक भाई ने कोई रमज़ानुल मुबारक के नज़दीक कोई रेसिपी दी है। मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दिया करें और मेरी रेसिपी को आगे ज़रूर शेयर किया करें। ये आप जी, मुझे दूसरी तरफ से भी फ्राई करते हुए 2 से 3 मिनट हो गए हैं और ये हमारे बेहतरीन शामी कबाब कुक हो गए हैं। अब ये मैं थोड़ा सा आपको करीब से भी चेक करवाता हूँ, ये देखिएगा। मैं थोड़ा सा, ये देखिएगा, कमाल की रेसिपी है। और अब ये मैं तमाम कबाबों को निकाल लूँगा और मैं आपको डिश आउट करके फिर चेक करवाता हूँ। जी, मैंने अपनी रेसिपी को डिश आउट कर दिया है। बहुत कमाल के शामी कबाब बनते हैं, आप ये ज़रूर बनाइएगा। आपके दिल से इंशाल्लाह दुआएं निकलेंगी। वाकई तारक भाई ने कोई रेसिपी शामी कबाब की बताई है। अपने भाई तारिक को इजाज़त दें, इंशाल्लाह मैं एक नई रेसिपी के साथ हाज़िर हूँगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।